स्वागत है दोस्तों आप लोगों का हमारे इस क्लासेस के चैनल में। तो हम आज आप लोगों के लिए एंटोनिम्स का अलग और लिस्ट लेके आए हैं जो कुछ ऐसा है। जैसे देखिए आप यहाँ पे लिखा है ब्राइट। ब्राइट मतलब होता है पूरा एकदम दिख आँख में फोकस पड़ रहा है। अच्छा, डल मतलब बेकार सा, कुछ समझ में नहीं आता। ब्रॉड मतलब बड़ा, काफ़ी चौड़ा। नैरो मतलब पतला। क्लियर मतलब हाँ एकदम जैसे बोलते हैं ना आसमान साफ है वैसा क्लियर। बैगी और क्लाउडी मतलब वही हो गया कि थोड़ा साफ नहीं है, दिख नहीं रहा है हर पर। केयरफुल मतलब कि सावधान। रश केयरलेस मतलब कि असावधानी से चलो, जैसे तैसे एक्सीडेंट होने का डर, ये सब रहता है उसमें। काम मतलब हो गया कि आप शांत है, अपने आप को संभाल रखा है। ट्रबल्ड मतलब परेशान है। कैपेबल मतलब कि कर सकते हो कोई काम, इनकैपेबल मतलब नहीं कर सकते हो। कैपेटिविटी मतलब कि आप कहीं पे किसी के अंडर में हो, जैसे कि गुलाम होते। फ्रीडम मतलब आज़ादी, लिबर्टी मतलब आज़ादी होता है। और जो सेलर मतलब होता है, सेलर मतलब जो होता है वो है कि लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी, लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी नहीं, लोअर पार्ट ऑफ किसी चीज के बारे में सेलर ही बोलते हैं हम लोग। और एटिक मतलब अपर पार्ट। चीप, चीप मतलब हो गया सस्ता सा और बेकार सा। मतलब सस्ता बोलते, बेकार नहीं हो जाए, हर सस्ती चीज़ बेकार नहीं होती, इसीलिए सस्ता बोलेंगे। डियर मतलब बहुत प्यारा। एक्सपेंसिव मतलब बहुत खर्चीला, तो वही हो गया। चीप मतलब वही थी कि हम बोलते चीप हरकतें मत करो, तो वो भी हो जाए बेकार हरकतें मत करो। क्लोज मतलब पास में। डिस्टेंट मतलब दूर। क्लियर मतलब चालाक। स्टूपिड मतलब बेवकूफ़। तो ऐसे ऐसे वर्ड्स है दोस्तों, मैं बोलूँगा कि वर्ड्स लिख लीजिए आपकी कॉपीज़ में और याद करिए, बहुत ही बेनिफिट होगा आपको और अपने एग्जाम के लिए भी। तो दोस्तों, अगर आपको ये चैनल अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट करिए इस वीडियो के बारे में, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और हमारे बाकी सारे वीडियोज़ आप देखिए, आपको बहुत हेल्पफुल आएगा। इंग्लिश के, मैथ्स के, जीके के, जनरल अवेयरनेस के, हर चीज़ की बुक यहाँ पे है। रीजनिंग के लोग, रीजनिंग भी है। आप चेक करिए और आप अपना बेस इम्प्रूव करिए, जितना ज़्यादा हो सकता है उतना, और एग्ज़ाम जल्दी क्लियर करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय फ्रेंड्स, दोबारा आते रहिए।